हाँ हाँ लता पावला आला योजना हाँ कौन दे रहे आली बड़ो का है चोखा है तू है हाँ प्लेट हाँ प्लेट चावा हाँ लो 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 साग साग दी मौसम है हाँ निकी जी मुझे पहले पानी काट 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 पहले भा पहले बाल हाँ बाल की भा पानी हाँ लता सारा देख सारा सारा हुण पत्ती हुण खंड हुण पावला आला पावला आला क्या है निकी जी बिजली बाल ई हली दे तता है तता पिछाड़ देखा तक पता गाना है ई हली दे तक पता गाना है पिछा निकी जी पिछड़ी जी यो जितनी कर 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 जरिए आवे ना ये सटी दिया ते हाँ कौन दे रहे आली कौन कौन बड़ो कानिया बड़ो का है चोखा है तू है आ गए कर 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 खाली कानिया है दिखा ला मेरे को कानिया है बड़ो हाँ क्या क्या सट है ये खंड दे पट्टी अच्छा और क्या सटने हैं सट सट अगर कर देखन कर सारा सट दे सारा सट दे हाँ और वो घाला कर पानी नाल घाला कर पानी ये हाँ चल चल उठी हला क्या करें दीजिए घाला करें दीजिए हला दे हला दे हला दे हला मुंगोर हला दे चलो सट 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 हाँ हाँ बस हुण उभारा आवे ना हाँ प्लेट हाँ प्लेट चावा वो पी गए टोकरे अच्छा रख दे बस बहर है हुण चौकी देर लग सी 2 मिनट चाह पकवे सी
पहले चाह करा बड़ी आज बढ़ेंदी भी है आज बढ़ेंदी भी आगे बढ़े नहीं है तू हाँ रात ही बड़े नहीं होनी बड़े नहीं है ये घर का काम तू करे नहीं है बड़ो का आ गया दिखा रहा कितना आ गया कूड़ मारी खड़ी हाँ हला हो लो हाँ वो तो प्लेट है जा छानी है साग साग दी मौसम है कहानी क्या खे नानी तेरी आगे क्या के हूँ हाँ आप मैं कुछ ऐसे तो साग बनाऊं क्या साग दी मौसम कहानी होना चलो ठीक है हाँ क्या इतने बड़ों का आ गया कथे हाँ वे बड़ा हाँ निके जी बिजली हैं आ गया बड़ों का आ गया रे हाँ गरम है बड़ों का आ गया बड़ों का आ गया कहते चलो चाह पा गई वहाँ प्यारे चाह छानी चाह मीठा चेक करूँ हाँ ओ टोकरे जो हाँ चाह रख ले थोड़ी जी पाते चाह मीठा चेक कर हाँ निकी जी पिचड़ी जी चल हाँ थोड़ी सी चाह देखे ना मैं करने देख हाँ ए चाहते ते मीठा चेक कर हाँ थोड़ी सी 60 बई पा हाँ बस हाँ आइयो इतनी हाँ बस मीठे बाद रख जाए खड़ा जा मीठा एक उठा रहा मीठा चेक कर हाँ बस उधर ना पाना मीठा चेक करे सुना इको इंदे उतर रख उधर चापे सो इंदे मीठा चेक कर चल देखा मीठा किमें है हैं लाटे मीठा ठीक है किमें मीठा लाट है मीठा थोड़ा है ढेर है मीठा थोड़ा है ढेर है चलो चाह पा दे मेरे को पा दे हाँ प्याले चलो आप दो मेरे को हाँ इतनी सारी पा दे हाँ ठीक है भाई पा भाई पा भाई पा हाँ हो वे चलो बस कर हैं चलो चाह बना मैं जी चाह पकी है हूँ तो चाह करें मैं चेक चाह कि पकी हुई मैडम जी चलो हूँ मैं चेक करें पे आना है चाह कि पकी है चाह ला टेड़ी मैडम ने चाह पकी हुई ताकि सारे चैनल देखो सबको सपोर्ट करो
असारी वीडियो ॾिठी करो। मैं चाह पकेनिया, रोटी भी, अट्टा भी, तो आप मेरे को सपोर्ट करो। चलो ठीक है था।